अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज आपके साथ बहुत ही मज़ेदार क्रिस्पी फ्राइड चिकन की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। बिल्कुल KFC स्टाइल लेकिन बिल्कुल इजी से इंग्रेडिएंट्स के साथ। चिकन है मेरे पास बिना स्किन के और छोटे छोटे पीसेस में, लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ये फिर भी उतना ही सॉफ्ट और जूसी बनेगा जितना कि स्किन वाला बनता है। 1/4 कप इसमें सिरका ऐड किया है, 2 गिलास पानी ऐड करके 30 मिनट्स के लिए इसको डिप करके रख देंगे ताकि इसकी रेडनेस अंदर से ख़त्म हो जाए और ये अच्छे से वॉश हो जाए। तो ये देखें 30 मिनट्स के बाद पानी गदला गदला सा हो गया है और इसकी रेडनेस भी देखें चिकन की बिल्कुल ये ख़त्म हो गई है। तो ये इसको अच्छे से कुक करने में मदद देगा। ये प्रोसीजर ज़रूर करना है आपने। अब इसको मैरिनेट करेंगे। लहसुन का पेस्ट लेंगे 1 टीस्पून, सिरका 2 टेबलस्पून, मस्टर्ड पेस्ट 2 टेबलस्पून और सोया सॉस 1 टेबलस्पून, चिली फ्लेक्स 2 टीस्पून, थोड़ा सा नमक ऐड करके इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मस्टर्ड पेस्ट की जगह आप मस्टर्ड पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब इन तमाम चीज़ों को मिक्स करने के बाद चिकन इसमें ऐड कर देंगे और इसको अच्छे से मैरिनेट कर लेंगे। बहुत ही क्रिस्पी जूसी चिकन बनकर तैयार होगा और इसका अंदर से जो फ्लेवर है वो भी आपको बहुत ही यमी लगेगा और बहुत ही सिंपल वे में ये रेडी हो जाएगा। तो इसको अच्छे से हमने मैरिनेट करके तकरीबन 2 से 3 घंटों के लिए रख दिया था। तो अब इसको फ्राई करने की बारी आ गई है। तो यहाँ देखें हमारे पास बर्फ़ का पानी है, बहुत ज़्यादा ठंडा। 2 कप मैदा लूँगी मैं और इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे, चिली पाउडर ऐड कर दिया है और इन तमाम चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये इतना क्रिस्पी टेंडर बनकर तैयार होगा कि आप रेस्टोरेंट के फ्राइड चिकन को भूल जाएंगे और इंशाल्लाह ताला आप इसे खुद घर में बनाकर एंजॉय करेंगे और बच्चों को भी बहुत ही एंजॉय करवाएंगे। तो ये देखें मैंने इस तरह से इसको रफली पहले कोट कर लिया है चिकन को और ये देखें इस तरह से इसके ऊपर थोड़े से क्रम्स बन गए हैं। अब मैंने छलनी रखी है पानी के अंदर और छलनी के अंदर मैंने तमाम चिकन जो है ना वो ऐड कर दिया है रफली कोट करके। तो इसको थोड़ी देर मैंने इस तरह से पानी में डिप करके रखा है तकरीबन 5 मिनट तक। अब फिर से मैंने छलनी का सारा चिकन जो है इसमें ऐड कर दिया है। फिर से इसको इस तरह से उछालते हुए मैंने इसको क्रम कोट कर लिया है और ये देखें कितने अच्छे क्रम्स बने हैं। अगेन हम वही स्टेप्स रिपीट करेंगे। चिकन को झाड़ते हुए दोबारा से छलनी के अंदर ऐड कर देंगे और इसको पानी के अंदर डिप करके रखना है। छलनी का इस्तेमाल मैंने इसलिए किया है, इस तरह से चिकन जो है वो डिप भी सही से हो जाता है और जो मैस भी क्रिएट नहीं होता। तो यानी कभी आपका हाथ गीला हो रहा है, कभी सूखा हो रहा है तो वो भी काम नहीं होता। तो इस तरह से चिकन को दोबारा से उछालते हुए हमने इसको क्रम कोट कर लिया है। तो ये देखें कितने ज़बरदस्त से इसके क्रम्स बन गए हैं। यहाँ मैंने ऑयल को प्री हीट होने के लिए रख दिया था लो टू मीडियम फ्लेम पे और ये देखें हल्का सा मैंने क्रम इसमें डाला है तो ये ऊपर तैर रहा है, मतलब कि ये बिल्कुल परफेक्ट टेम्परेचर पर है। तो ज़्यादा गर्म नहीं करना वरना क्या होगा कि क्रम्स जो हैं वो जल्दी से कुक हो जाएंगे और अंदर से चिकन जो है वो कच्चा रह जाएगा। इस ऑयल में चिकन को डालने के बाद तकरीबन हमने 2 से 3 मिनट तक बिल्कुल भी उलटना पुलटना नहीं है। तो 2 से 3 मिनट से ज़्यादा ही हो जाने चाहिए, कम नहीं होने चाहिए, यानी 4 से 5 मिनट भी हो सकते हैं। डीप फ्राई कर रहे हैं तो इसको ज़्यादा उलटने पुलटने की भी फौरी तौर पे ज़रूरत पेश नहीं आती है। तो ये देखें आपके सामने क्रिस्पी फ्राइड चिकन तैयार हो चुका है और जो इसका क्रम्ब है वो ऐसे सॉफ्ट है और क्रिस्पी है, बिल्कुल भी हार्ड क्रम्ब नहीं है इसके। तो आप ये देख सकते हैं जैसे पत्ती पत्ती एक एक अलग-अलग है। तो ये देखें आपके सामने ये कितने ज़बरदस्त क्रम्स इसके बने हैं और अंदर से भी उतना ही जूसी उतना ही टेंडर है, फ्लेवर्ड है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखें इस तरह से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी है
मुझे उम्मीद है आपको मेरी रेसिपी पसंद आएगी। बनाने में बहुत ही इजी और खाने में बहुत ही यमी है, जूसी है। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो रेसिपी को ज़रूर लाइक और शेयर कीजिएगा। सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।